हे गाइस, दिस इज सार्थक फ्रॉम modxtech। सो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं पीसी बिल्ड अंडर ₹75,000। अगर आपको 70,000 रुपए से लेके 75,000 रुपए के बीच में एक पीसी बिल्ड को बाय करना है, यानी 70 to 75,000, तो इस वीडियो को यार एंड तक देखते रहो, क्योंकि बेंचमार्क्स भी इस वीडियो के अंदर इंक्लूडेड है। मतलब कि आपको गेम्स खेल के मैं दिखाऊंगा कि आपको कैसे फ्रेम रेट गेम्स के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। और ये जो पीसी बिल्ड होने वाला है, आप इसके ऊपर बहुत आराम से यार वीडियोस को भी एडिट कर सकते हो, यूट्यूब के ऊपर लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो, गेम्स खेलना चाहो तो आप गेम्स को भी आराम से इसके ऊपर खेल सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को अब हम शुरू करते हैं। सो गाइस, यार मेरे चैनल के ऊपर ऐसी पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में ही बात करी जाती है, तो अगर आप लोगों को इंटरेस्ट है ऐसी पीसी रिलेटेड कंटेंट के अंदर, तो डेफिनेटली करो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दबाओ उस बेल आइकन को भी, ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो अब हम बढ़ते वीडियो में आगे और बात करते हैं हमारे मेन पीसी बिल्ड के बारे में। तो देखो यार, मैं बात कर रहा हूं यार फ्यूरस 3 पीसी के बारे में, जो कि मेरी खुद की वेबसाइट के ऊपर सेल होता है, और मेरी वेबसाइट का नाम है modxcomputers.com। इस पीसी बिल्ड की जो लिंक होगी, यानी इसको जो बाय करने की लिंक होगी, वो मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। वहां से आके आप इस पीसी को डेफिनेटली यार ऑर्डर कर सकते हो। और इस पीसी बिल्ड के अंदर हमें क्या क्या पार्ट्स वगैरह मिलते हैं वो सब तो मैं आप लोगों को बताऊंगा ही। उससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आप इस पीसी बिल्ड को यार ईएमआई के ऊपर भी परचेस कर सकते हो। बहुत लोग कह रहे थे कि भाई ईएमआई का ऑप्शन चाहिए, तो ईएमआई के ऊपर भी आप इसको परचेस कर सकते हो। ईएमआई के ऊपर परचेस कैसे करना है उसके बारे में जो थोड़ी सी एक मैं डिटेल आपको जो वीडियो के एंड में दूंगा। पहले हम पीसी बिल्ड के बारे में बात कर लेते हैं। और आप लोगों को शिपिंग के कोई भी चार्जेस नहीं देने, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट है शिपिंग के आपसे कुछ भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं किया जाएगा। और अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस पीसी बिल्ड के बारे में कि कौन कौन से कंपोनेंट्स इसके अंदर यूज करे गए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग प्रोसेसर के बारे में। तो प्रोसेसर इसके अंदर यूज किया गया यार AMD की तरफ से Ryzen 5 3600, जो कि AMD की 3rd जनरेशन का प्रोसेसर है, यानी कि Zen 2 आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड है, यानी 7 नैनोमीटर के ऊपर यह प्रोसेसर बनाया गया है। और इस प्रोसेसर की जो बेस क्लॉक है वो है 3.6 गीगाहर्ट्ज की, 4.2 गीगाहर्ट्ज के ऊपर ये टर्बो करता है। टोटल 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स मिलती है। SMT इसके अंदर एनेबल्ड है, यानी कि साइमल्टेनियस मल्टी थ्रेडिंग, क्योंकि 6 कोर और 12 थ्रेड है ना, तो आप इसके ऊपर बहुत आराम से यार वीडियोस को भी एडिट कर सकते हो, लाइव स्ट्रीमिंग करना चाहते हो तो उन सब चीजों को भी आराम से हैंडल कर लेगा। और गेमिंग तो यार ये बहुत बढ़िया कराने केपेबल है ही। और मैं बता देता हूं कि इसके अंदर जो हमें कैश मेमोरी देखने को मिलती है वो है 35 MB की। तो ओवरऑल यार ये काफी अच्छा प्रोसेसर है। अब बात करते हैं हम लोग रैम के बारे में। तो रैम इसके अंदर मैंने यूज करी है जी स्किल की तरफ से, जी स्किल रिपजॉस की 16 GB रैम किट, यानी 8 GB रैम की आपको 2 स्टिक्स मिलेंगी, जो कि क्लॉक्ड होगी 3000 मेगाहर्ट्ज के ऊपर। और आप चाहो तो इन रैम को यार थोड़ा बहुत और ओवरक्लॉक करना चाहो ना, तो आप बहुत आराम से इन रैम को ओवरक्लॉक कर सकते हो, क्योंकि इसके ऊपर हमें काफी अच्छी हीट सिंक देखने को मिलती है। और ओवरऑल यार काफी अच्छी रैम है, अगर आप इसको ओवरक्लॉक भी करोगे तो भी यार कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। मदरबोर्ड के बारे में बात करें तो मदरबोर्ड इसके अंदर आप लोगों को मिलेगा MSI की तरफ से B450 Pro VDH Max मदरबोर्ड। अब ये जो मदरबोर्ड है ये आउट ऑफ द बॉक्स 3rd जनरेशन को सपोर्ट करता है। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता देता हूं कि ये जो मदरबोर्ड है, आप इसके ऊपर थोड़ा बहुत स्लाइटली ओवरक्लॉक करना चाहो तो आप इसको आराम से ओवरक्लॉक कर सकते हो। और थोड़ा बजट सीरीज का मदरबोर्ड है, लेकिन स्टिल VRM इसके अंदर हमें काफी अच्छी मिल जाती है। और अगर आप इस मदरबोर्ड के ऊपर चाहो तो हल्का फुल्का, मैंने आपको बता दिया, ओवरक्लॉक तो आप कर ही सकते हो। और ओवरऑल इसकी जो क्वालिटी है वो यार काफी अच्छी है फॉर द प्राइस। अब बात करते हैं हम लोग ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। तो ग्राफिक्स कार्ड इसके अंदर यूज करा गया है Nano 3D की तरफ से RTX 2060 सुपर, जो कि यार काफी अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है। अगर आप 1080p तो छोड़ो, अगर आपको 2K के ऊपर गेमिंग करनी है ना, तो बहुत आराम से यार 60 FPS की गेमिंग कर सकते हो 1080p के ऊपर। तो ये जो पीसी बिल्ड है आपको बहुत आराम से 100 से तो ज्यादा ही FPS निकाल के देगा ऑन 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स। वैसे बेंचमार्क में आपको दिखाने वाला हूं इस वीडियो में आगे चल के, और मैं आप लोगों को बता दूं कि भाई बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिलेगी। 2K के ऊपर गेमिंग करना चाहते हो तो आप आराम से 2K के ऊपर गेमिंग कर सकते हो। और इस जो ग्राफिक्स कार्ड है यानी 2060 सुपर, इसकी मैं आप लोगों को कुछ स्पेक्स बता देता हूं। तो इसके अंदर हमें बूस्ट क्लॉक मिल जाती है 1665 मेगाहर्ट्ज की, 14 Gbps की इसकी मेमोरी क्लॉक है, 8 GB की GDDR6 टाइप की हमें वीडियो मेमोरी देखने को मिल जाती है, 256 बिट का इसका मेमोरी इंटरफेस है। तो ओवरऑल ये काफी अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है। 2K के ऊपर गेमिंग करनी हो, 1080p के ऊपर हाई रिफ्रेश रेट की गेमिंग करनी हो, बहुत आराम से ग्राफिक्स कार्ड कराने की केपेबल है। SSD के बारे में बात करो तो इस पीसी के अंदर आप लोगों को मिलेगी क्रूशियल की तरफ से 240 GB की SSD, जो कि काफी अच्छी क्वालिटी की SSD है। मतलब क्वालिटी वाइज यार काफी अच्छी SSD आप लोगों को मिलेगी, 240 GB की है। और इसके अंदर आप लोगों को जो है प्री इंस्टॉल्ड विंडोज 10 देखने को मिलेगी, जो कि ट्रायल वाला वर्जन होगा। आप चाहो तो उसको एक्टिवेट कर सकते हो कहीं से कोई की बाय करके। और कीज जो है वो मैं वेबसाइट के ऊपर बहुत जल्दी लाने वाला हूं, कि मतलब आप मेरी वेबसाइट से जो है विंडोज की कीज को भी खरीद पाओगे। तो खैर अभी स्टिल फिलहाल तो नहीं है, बट मैं आपको बता देता हूं कि आपको विंडोज 10 प्री इंस्टॉल्ड
मदरबोर्ड इसी SSD के अंदर देखने को मिल जाएगी। मास स्टोरेज के लिए इसके अंदर आप लोगों को मिल जाएगी वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से 1 टेराबाइट की हार्ड ड्राइव, जो कि वेस्टर्न डिजिटल की ब्लू है, और 1 टेराबाइट मेरे हिसाब से मोर देन इनफ आप लोगों के लिए रहने वाली है अगर आपको कुछ भी एक्स्ट्रा स्टोर करना है तो। पावर सप्लाई के बारे में बात करूं तो पावर सप्लाई इसके अंदर यूज करी गई कॉर्सर की तरफ से CX650, जो कि काफी अच्छी क्वालिटी की पावर सप्लाई है। VS सीरीज से तो डेफिनेटली आपको थोड़ी अच्छी क्वालिटी इस पावर सप्लाई के अंदर देखने को मिल जाती है। और कैबिनेट आप लोगों को इस पीसी के साथ में मिलेगी, काफी अच्छी कैबिनेट है। प्री इंस्टॉल्ड आप लोगों को 4 ARGB फैंस देखने को मिलते हैं, बहुत ही बढ़िया कैबिनेट है। क्वालिटी वाइज भी टेम्पर्ड ग्लास वगैरह मिल जाता है, PSU श्राउड, और मतलब काफी बढ़िया कैबिनेट है फॉर द प्राइस। ठीक है, तो ये तो हो गई सारी बात हमारे पीसी बिल्ड के बारे में। अब मैं आप लोगों को बता देता हूं कि भाई इसके अंदर हमें बेंचमार्क्स दिखा देता हूं कि परफॉर्मेंस आपको कैसी मिलने वाली है। तो बेंचमार्क्स आपके सामने है। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, it's so cold outside, I'm alone. Break down, always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, it's so cold outside, I'm Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, it's so cold outside, I'm alone. It's so cold outside, I'm alone.
Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold. तो बेंचमार्क्स देखने के बाद आपको यह जरूर समझ में आएगा कि अगर आपको हाई रिफ्रेश रेट की गेमिंग करनी है, आप 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स लगाओ, आप बहुत आराम से हाई रिफ्रेश रेट की गेमिंग करोगे। 2K के ऊपर गेमिंग करनी है तो आपको 2K के ऊपर 60 FPS के आसपास की गेमिंग आप बहुत आराम से मेंटेन कर लोगे। तो परफॉर्मेंस वाइज तो आपको कहीं पे भी कोई भी कॉम्प्रोमाइज इस पीसी के अंदर देखने को नहीं मिलता है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताता हूं कि भाई आपको अगर इसे EMI के ऊपर परचेस करना है तो आपको कैसे करना है। आपको सिंपली वेबसाइट के ऊपर जाना है, आपको सीधा ऐड टू कार्ट कर देना अपने पीसी को, फिर आप जो है बास्केट के अंदर जाना, फिर बास्केट के अंदर जाने के बाद प्लेस ऑर्डर के ऊपर चले जाना, अपनी डिटेल्स को भर देना और फिर उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है रेजर पे वाला मोड। ठीक है, रेजर पे में जो है आपको सिलेक्ट करके प्लेस ऑर्डर के ऊपर दबा देना। जैसे ही आप उसके ऊपर जाओगे तो आपको जो है वहां पर काफी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे पेमेंट करने के। तो आपको उसमें से EMI को सिलेक्ट करना है अपने बैंक के हिसाब से कि आपका कौन सा बैंक है, आपका HDFC है या फिर कोटक है या फिर कोई सा भी बैंक हो सकता है, वो आप उसके हिसाब से सिलेक्ट कर लेना और अपनी कार्ड की डिटेल्स डाल के आप पे कर देना। फिर आपकी जो है EMI स्टार्ट हो जाएगी जितने भी मंथ की आप वहां से सिलेक्ट करोगे। विंडोज 10 आप लोगों को जो है प्री इंस्टॉल्ड मिल जाएगी जैसे कि मैंने आप लोगों को बता दिया है। और साथ साथ मैं आप लोगों को बताता हूं हर एक पीसी को यार एकदम फुली टेस्ट करके हम लोग शिप करते हैं। ठीक है, हर एक चीज को इंस्टॉल करके ड्राइवर्स वगैरह सब कुछ ऑल ओके करके आपको पीसी भेजा जाता है। और मैं आप लोगों को बताता हूं कि आप मोडेक्स कंप्यूटर वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको किसी और बजट के अंदर कोई और पीसी बाय करना है तो काफी अच्छी वेबसाइट है, काफी अच्छे प्राइसेस के ऊपर, काफी कंपिटिटिव प्राइसेस के ऊपर आप लोगों को पीसी देखने को मिल जाते हैं। तो आई होप वीडियो आपको काफी अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर देना। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।